आज इस समय बड़ी खबर आ रही है। आज हम अपनी गाड़ी ड्राइविंग करेंगे, खुद करेंगे आज हम। और हमारा ये भी करेगा, ये भी करेगा, ये मैं भी करूंगा। अभी लड़का बुलाया मैंने, वो भी आ रहा है बंदा हमारा, उसके संग करेंगे। अंदर साफ चकाचक कर देंगे, पूरी क्लियर। चलो मिलते हैं गाड़ी की ड्राइविंग। हमारी मेहनत रंग लाई, देखो चमक गई गाड़ी। रील में डाल दूंगा बना के। कैसा रहा है? अभी वर्क कर रहा है, अभी टाइम लग रहा है, करेंगे धीरे धीरे, फिर मिलते हैं आगे। हो गई ये पूरी गाड़ी साफ, देख पूरी क्लीन कर दी हमने। पूरी मेहनत रंग लाई है इसके चक्कर में, इस भाई ने करी पूरी क्लीन। ये देखो पूरी गाड़ी क्लीन हमने कर दी है। हमारी ड्राई क्लीनिंग हो चुकी है गाड़ी के अंदर। ये देखो पूरी साफ कर दी है हमने। नाले यार, नहाने जाता रहा हूँ, चल रहे हैं अभी अपन। अब जा रहे हैं हम ऊपर लेने। यहाँ घूमेंगे, उसके बाद फिर जाएंगे। गाड़ी चमक, मेहनत लग गई आज बहुत। निकल जाएगी। हेलो गाइस, हम पहुंच चुके हैं, जा रहे हैं अभी हम। मैं छीन लूंगा उस जहां से इस जहां में तुझको, मैं सांसें अपनी बेच जाना धड़कने दूं तुझको। तेरे बाद मैंने सोचा मेरा कल नहीं है, जिस्म होते दूर पर जहन है तू आखिरी प्यार, तू ही आखिरी तलब रही। बने हम एक दूसरे के लिए, तुम हो न दूर क्यों सवार दे तू मुझको मेरा माथा आके चूम। हाँ वही है रिकॉर्डिंग शुरू। आज जा रहे का है वो पल लेने।